दोस्तों कैसे हैं मतलब शहरी में मंडी आए हैं सिटे लेने के लिए बर्ड्स के लिए। तो काफ़ी टाइम से मैं वेट भी कर रहा था गाड़ी का, गाड़ी आ नहीं रही थी। तो गाड़ी आई है, तब ये देखें ये फ्रेश सिटे हैं और दुकानों से एक सस्ते मिल जाते हैं और दूसरी बात ये कि यहाँ पर ना फ्रेश सिटे आते हैं आपके पास, ठीक है। तो ये आप बर्ड्स को अपने डालें 2 से 3 दिन मेरे पास चल जाते हैं। मैं 2 तड़ी लेता हूँ, 10 किलो तकरीबन मेरे पास जितना सिटे मैं लेके जाता हूँ और मेरे पास तकरीबन 3 दिन कम से कम चल जाते हैं। और इसके बर्ड्स को भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है और मैं भी कभी कभी जो है ना खुद खा लेता हूँ इसको जो है ना भून के आगे। तो आप भी कोशिश करें कि अपने शहर की किसी भी सब्ज़ी मंडी से जो है ना बर्ड्स के लिए सिटे लेके जाएँ, ताकि आपके बर्ड्स भी हेल्दी रहें और आपको दो, ठीक है।